गिरते हैं समुंदर में बड़े शौक से दरिया, लेकिन किसी दरिया में समुंदर नहीं गिरता। समझो वहां फलदार शजर कोई नहीं है, वो सहन के जिसमें कोई पत्थर नहीं गिरता। इतना तो हुआ फायदा बारिश की कमी का, इस शहर में अब कोई फिसल कर नहीं गिरता। इनाम के लालच में लिखे मधा किसी की, इतना तो कभी कोई सुखनवर नहीं गिरता। हैरान है कई रोज से ठहरा हुआ पानी, तालाब में अब क्यों कोई कंकर नहीं गिरता। उस बंदाए खुददार पे नबियों का है साया, जो भूख में भी लुकमय तर पर नहीं गिरता। करना है जो सर मारे का एजीस्त तो सुन ले, बेबाजुए हैदर दरे खैबर नहीं गिरता। कायम है कतील अब ये मेरे सर के सूतों पर, भौचाल भी आए तो मेरा घर नहीं गिरता। ना किसी की आंख का नूर हो, ना किसी के दिल का करार हो, जो किसी के काम ना आ सके मैं वो एक मुश्ते खुबार हूँ। ना दवाए दर्द जिगर हूँ मैं, ना किसी की मीठी नजर हूँ मैं, ना इधर हूँ मैं ना उधर हूँ मैं, ना शकीब हूँ ना करार हूँ। मेरा रंग रूप बिगड़ गया, मेरा बख्त मुझसे बिछड़ गया, जो चमन खैजा से उजड़ गया उसी की फसलें बहार हूँ। पे फातिहा कोई आए क्यों, कोई चार फूल चढ़ाए क्यों, कोई शम्मा लाके जलाए क्यों कि मैं बेकसी का मजार हूँ। ना मैं लाग हूँ ना लगाव हूँ, ना सुहाग हूँ ना सुभाव हूँ, जो बिगड़ गया वो बनाम हूँ, जो नहीं रहा वो सिंगार हूँ। मैं नहीं हूँ नगमाए जा फजा, मुझे आप सुन के करेंगे क्या, मैं बड़े बिरोग की हूँ सदा, मैं बड़े दुखी की पुकार हूँ। ना किसी की आँख का नूर हूँ, ना किसी के दिल का करार हूँ, जो किसी के काम ना आ सके मैं वो एक मुश्ते खुबार। कबाब की बेटे को वसीयत, जिसने मेरे वजूद को हिला कर रख दिया। एक बाप अपने बेटे को मुखातिब करके नसीहत करता है, मेरे प्यारे बेटे एक दिन तुम मुझे बूढ़ा देखोगे, मेरा रवैया तुम्हें गैर मुंतकी मालूम होगा, तब बराए मेहरबानी बेटा मुझे तुम्हारा वक्त और सब्र चाहिए होगा, ताकि तुम मुझे समझ सको। जब मेरे हाथ कांपें और मेरा खाना सीने पर गिर पड़े, और जब मैं कपड़े ना पहन सकूं, तब गुजरे हुए सालों को याद करना, जब मैं तुम्हें वो कुछ सिखाता था जो मैं आज नहीं कर सकता। अगर मैं तुमसे बार बार बात करूं और आपको बार बार याद दहानी करवाऊं, तो गुस्सा और मलामत मत करना, इसलिए कि मैंने तुम्हारे लिए कितनी ही बातें कहानियां दोहराई हैं, सिर्फ इसलिए कि उन्होंने तुम्हें खुश किया और तुमने हमेशा बार बार मुझसे पूछा, जबकि तुम छोटे थे माजरत, अब मुझे रकावट न डालना। अगर मैं अब खूबसूरत नहीं हूं या मुझसे तुम्हें महक नहीं आती, तो मुझ पर इल्ज़ाम मत आयद करना। और याद रखना, जब मैं जवान था तो मैंने आपको खूबसूरत और खुशबूदार बनाने की बहुत कोशिशें की थी। अपनी जवानी में मेरी लाइल्मी और कम फहमी पर मत हंसना, बल्कि तुम मेरी आँखें और दिमाग बन जाना, ताकि जो चीज़ें मुझसे रह गईं मैं उन्हें पा सकूं। बेटा, मैं वो हूं जिसने तुम्हें सिखाया, मैंने तुम्हें जिंदगी का सामना करना सिखाया। आज आप मुझे कैसे सिखाते हो क्या करना चाहिए और क्या नहीं। अपनी गुफ्तगू के दौरान मेरी कमजोर याददाश्त और मेरी बातों और सोच की सुस्ती से मत थकना, क्योंकि मेरी खुशी अब सिर्फ तुम्हारे साथ रहने में है। बस मुझे वो खर्च करने में मदद करना जिसकी मुझे जरूरत है। मैं अभी जानता हूं कि मैं क्या चाहता हूं। जब मेरे पांव मुझे जहां चाहे ले जाने में नाकाम हो जाएं, तो मुझ पर एहसान करना और याद रखना कि मैंने तुम्हारा हाथ इतना पकड़ा
कि तुम चल सको। आज मेरा हाथ पकड़ते हुए कभी शर्माना मत, कल तुम किसी का हाथ पकड़ोगे। इस उम्र में मैं जानता हूं कि मैं आपकी तरह जिंदगी के करीब नहीं आ रहा हूं, लेकिन मैं मरने का इंतजार कर रहा हूं। बेटा मेरा साथ देना, मेरा मुखालिफ मत बनना। जब आपको मेरी कुछ गलतियां याद आएं तो जान लेना कि मैंने हमेशा आपके बेहतरीन मफादात के अलावा कुछ नहीं पाया, और ये सबसे अच्छी चीज़ है जो आप अभी मेरे साथ कर सकते हैं, मेरी लग्जिशों को माफ़ करने के लिए और मेरी खताओं पर पर्दा डालने के लिए। खुदा तुम्हें माफ़ करे और तुम्हें छोड़ दे। बेटा आपकी हंसी और मुस्कुराहट अब भी मुझे इसी तरह खुश करती है जैसे जब मैं जवान था। मुझे अपनी सोहबत से महरूम मत करना। बेटा जब तुम पैदा हुए तो मैं तुम्हारे साथ था, तो जब मैं मरूं तो तुम मेरे साथ रहना।